अब अपनी चिड़िया के साथ अलग अलग तरह की उड़ने वाली चिड़िया देख सकते हैं, वो भी ओखला बर्ड सेंचुरी में, क्योंकि यहाँ पर अब घूमने का बढ़िया सीजन शुरू हो चुका है जो कि अक्टूबर से मार्च तक चलता है। यहाँ पर अब अलग अलग देशों से हजारों से ज्यादा माइग्रेटरी बर्ड्स आ चुकी हैं, जिसे आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ देखकर एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पर आपको पक्षियों से ज्यादा कपल देखने को मिलेंगे। ये जगह दिल्ली नोएडा के बीच यमुना नदी के किनारे है, जिसकी वजह से ये जगह हरी भरी शांत और मस्त जंगल वाली वाइब देती है। यहाँ पर व्यू पॉइंट देखने के लिए काफी सारी जगह बनाई हुई है और ये यमुना नदी है जो इतनी सुंदर दिखती है। यहाँ पर आपको नेचर ट्रेल, वॉच टावर और जंगल कैफे रेस्टोरेंट मिलेगा। इस जगह की लोकेशन है नोएडा प्लाजा एन ब्लॉक पॉकेट के सेक्टर 95 नोएडा और यहाँ का नजदीकी मेट्रो स्टेशन ओखला बर्ड सेंचुरी का है और इसका एंट्री टिकट सिर्फ 30 रुपए का है और ये सुबह 7 बजे से शाम को 5 बजे तक ओपन रहता है, बट मंडे को बंद रहता है। ऐसी और रील्स के लिए इस पेज को फॉलो जरूर करें।